मछली पानी के अंदर सांस कैसे लेती है, चलिए मैं बताता हूँ। उससे पहले अगर आपने भी कभी मछली खाई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जब मछली पानी में चूसती है तो वह पतली पंखनुमा संरचना की ओर बहती है। गलफड़े छोटी रक्त वाहिकाओं से ढके होते हैं जो पानी से ऑक्सीजन को बाहर खींच लेते हैं। जब यह गुजरता है तो यह ऑक्सीजन मछली के रक्त में अवशोषित हो जाती है। उसी समय मछली कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ती है और शेष पानी को अपने गलफड़ों में बने छेदों से बाहर धकेल देती है। लेकिन यदि मछली को पानी से बाहर निकाल दिया जाए तो उसके गलफड़े सूख जाते हैं और सिकुड़ जाते हैं, जिससे सांस लेना असंभव हो जाता है।